अकॉर्डिंग। जब बहुत सारे होते हैं तो सारी लीव्स का शेप और साइज डिफरेंट होता है। इसी तरीके से फ्लावर्स भी 2-3 तरीके के यूज किए हैं। लगाने के बाद नाइफ की हेल्प से उस पे स्क्रैचेस जैसे बनाए हैं, जिससे कि एक प्रॉपर ट्री बार्क वाला लुक आता है। एयर ड्राई क्ले जो है ये बहुत अच्छे से मोल्ड होती है, लेकिन फेविकॉल के साथ में इसको स्टिक होने में टाइम जाता है। तो जैसे अगर आप ये बर्ड बनाकर रख रहे हो तो आप रुकना पड़ेगा, कम से कम 1 दिन या 2 दिन आपको रुकना पड़ेगा, जिससे कि बहुत अच्छी तरीके से ड्राई हो जाए, जुड़ जाए आपस में, और उसके बाद में आप इसको कलर कर सकते हैं। शेप में ही उसके पैटर्न बनाए थे, जिस तरीके से
नीचे एक ग्रीन और येलो का शेड दिया है जिससे कि ग्रास टाइप समझ में आएगा। कई बार डिटेलिंग्स की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है पेंटिंग में, लेकिन कई बार ऐसा भी होता है कि आदमी बहुत ज़्यादा उसमें कोई डिटेलिंग्स नहीं रखते हैं, सिंपल शेड के साथ में अगर बनाते हैं तो भी वो बहुत अच्छा लगता है। ये 3D पेंटिंग है, इसमें मेन फोकस लीव्स, फ्लावर्स और बर्ड पे था। तो बैकग्राउंड मैंने सिंपल शेड में रखा है, बहुत ज़्यादा डिटेल्स नहीं है। जब हम 3D पेंटिंग बनाते हैं या इस तरीके से लीव्स लगाते हैं या फ्लावर्स लगाते हैं तो सामने पेंटिंग करना बहुत आसान होता है, बट हमें लीव्स की बैक साइड में भी पेंटिंग करना है। अगर नीचे रखी जाएगी पेंटिंग तो जो लीव्स के बैक साइड है जो कि वाइट स्पेस रहता है वो फिर वही देखने में खराब लगता है, इनकम्प्लीट फील आता है कि अभी पेंटिंग कंप्लीट नहीं है, अभी इसको और करना है। तो बेटर आप जिस टाइम पे लीव्स को कलर कर रहे हैं एट द सेम टाइम आप उसको पीछे भी अच्छे से कलर कर दें। हाँ, ये मैंने मेकअप ब्रश यूज़ किया है अच्छे से ब्लेंड करने के लिए कलर।
टच किया है, जितना भी क्ले का काम है।
के बाद ही क्यों, कुछ ही दिनों में आप लोग देख सकेंगे चैनल पे। लाइक कीजिए, सब्सक्राइब